तो 25 मिनट में ये पूरी तरह से रेडी हो गया हमारा फिलर रोस्टेड चिकन। मैं आपको इसको एक साइड से तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह किस तरह से ये गल चुका है अंदर तक। इसी तरह से आप भी बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको फिलर रोस्टेड चिकन की रेसिपी कैसी लगी। तो जल्द मिलेंगे अगली वीडियो के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। फिलर रोस्टेड चिकन देखने के लिए मेरे चैनल पर विज़िट करें इरम का टेस्टी किचन।